हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और गाइस आज फाइनली मैं अपग्रेड करने जा रहा हूँ अपने कैबिनेट को। देख सकते हो यहाँ पे एक माइक्रो ATX कैबिनेट है और यहाँ पे देख सकते हो मिड टावर गेमिंग PC कैबिनेट है, जिसे मैंने बाय किया अमेजोन से। काफ़ी बढ़िया डील मुझे मिला और एंटेक की तरफ से आने वाला एक ऑसम बजट कैबिनेट है, तो मैंने सोचा क्यों ना इसे ग्रैब कर लिया जाए। और देख सकते हो कि भाई मैं जितने भी अपने PC बिल्ड करता हूँ उन सब में मुझे केबल मैनेजमेंट बहुत A1 चाहिए होता है अपने हिसाब से। और यहाँ पे तुम लोग अपना मेरा केबल मैनेजमेंट देख ही सकते हो। और यहाँ पे जो ग्लास पैनल है ये भी मैंने कस्टम बनाया है, देख सकते हो कट करके सेलो टेप से यूज़ किया है इसको। देख सकते हो यार मेरा PC का जो केबल मैनेजमेंट है काफ़ी बढ़िया है, मैंने खुद से किया है। ठीक है, खुद से ही करूँगा ना, PC बिल्ड करूँगा। देख सकते हो मैंने जितने भी वायरिंग है सब पीछे से लाया है, यहाँ से राउट किया है। और कहीं भी आपको वायर लूज़ वायर नहीं दिखेगा, पूरा क्लीन लुक है। बट देख सकते हो कि काफ़ी क्या वो खिचड़ी मच चुका है यहाँ पे, मतलब काफ़ी छोटा कैबिनेट है और सब घुसेड़ के मैंने रखा हुआ है। तो मैंने सोचा क्यों ना एक बड़े कैबिनेट पे स्विच किया जाए। और यहाँ पे देख सकते हो मेरा न्यू एंटेक का NX200 कैबिनेट, जो कि आता है आपका 2625 रुपीज़ में। मेरे यहाँ पे पड़ा, आपका प्लेस टू प्लेस डिपेंड करता है, डिलीवरी चार्जेस ऊपर नीचे होता रहता है। कूलिंग है वो ज़्यादा बेटर नहीं है, क्योंकि जो इनटेक एयर का जो कूलिंग है वो बेटर नहीं है। देख सकते हो यहाँ पे सिर्फ 120 mm का जगह है और यहाँ से हवा भी नहीं ले पाते, क्योंकि सामने एक और एक मतलब मेटल का फ्रेम लगा हुआ है। तो मतलब काफ़ी एक ऑब्स्टिकल बन जाता है। तो कूलिंग के मामले में ये कैबिनेट बहुत घटिया है, तो मैं सोचा क्यों ना इसे अपग्रेड किया जाए। और गाइस ये टाइम लैप्स होने वाला है, बट मैं आपको पूरा फुल डिटेल से बाद में बताऊंगा केबल मैनेजमेंट मैंने कैसे किया। तो फुल वीडियो टाइम लैप्स होने वाला है, इसको मैंने जब असेंबल करूँगा। और एक खासियत मैं बता देता हूँ वीडियो शुरू करने से पहले। देख सकते हो कुछ खासियत मैं बताता हूँ इस कैबिनेट के बारे में। यहाँ पे आपको मिल जाते हैं एक USB 3.0 का पोर्ट, जो कि मेरा मदरबोर्ड सपोर्ट नहीं करता, और एक 2.0 मिलता है आपको। फ्रंट पैनल में आपको ऑडियो जैक, माइक्रोफोन, फिर SD कार्ड, फिर माइक्रो SD कार्ड लगा सकते हो। यहाँ पे LED का स्विच है जो कि यहाँ पे कंट्रोल होता है, आप इससे इसका डिफरेंट मोड सेलेक्ट कर सकते हो, मतलब इसका इनबिल्ट कंट्रोलर आता है साथ पे। यहाँ पे एक पावर स्विच है और यहाँ पे आपका देख सकते हो पावर ऑन, और यहाँ पे HDD का LEDs लगा हुआ है। ऊपर में एक मैग्नेटिक डस्ट फिल्टर लगा रहता है, जो कि आप इसलिए हटा के रिमूव करके क्लीन कर सकते हो। ऊपर में 120 mm का फ़ैन लगा सकते हो, सामने में 3 120 mm का फ़ैन लगा सकते हो। इसके साथ और एक 120 mm फ़ैन पीछे में आते ही है, तो आप ये लगा के अपने PC को पूरा 20 बना सकते हो। कूलिंग के मामले में इसमें भी थोड़ा बहुत ख़राबी मुझे लगा कि सामने से एयर इनटेक नहीं करता, ये नीचे से एयर इनटेक करता है। यहाँ पर गैपिंग है, तो बेसिकली मैं यहाँ से एयर इनटेक करवाऊँगा ऊपर में, और मैं पीछे से जो एयर है उसे मैं थ्रो आउट करूँगा, मतलब एग्जॉस्ट करूँगा। तो मेरा सिंपल से ये फंडा है, तो फटाफट से असेंबल शुरू करते हैं। Without you, I remember myself, my name. Forgot about all you tried to change. Familiar was the sound of your voice as I continue to walk on by. It has been a year and now I'm living. सो फाइनली हम लोगों का जितने भी पार्ट्स है, देख सकते मदरबोर्ड, प्रोसेसर, हार्ड डिस्क, ग्राफिक्स कार्ड। अब मैं एक चीज़ बता देता हूँ, मैंने लिक्विड कूलिंग कर रहा था, बट अभी फिलहाल कैबिनेट बहुत बड़ा है तो मैं एयर कूलिंग की तरफ ही जाऊँगा। अगर देखता हूँ कि अगर इसमें भी अगर कूलिंग उतना बेटर नहीं होता तो मैं वापस लिक्विड कूलिंग पे स्विच कर दूँगा। और यहाँ पे देख सकते हो मेरा वाईफाई कार्ड। और मैं सजेस्ट करूँगा, अगर आपको एक लिक्विड कूलिंग PC में काम करते हो और उसके बाद अगर आपको डिसअसेंबल करना है, तो ऐसे जगह पे काम करना। ओपन फील्ड में देख सकते हो यहाँ पे पानी गिर चुका है, और मैं घर में करता तो मुझे झाड़ू पड़ता मेरे सर पे, तो मैंने इन सबको हटा दिया और मैं घर के बाहर ही काम कर रहा हूँ। ठीक है, आ जाए तो फिलहाल के लिए इन सबको इसमें इंस्टॉल करते हैं और इसको हटा के रखते हैं।
सो गाइस वीडियो को यहीं पे पॉज करना पड़ेगा क्योंकि एक चीज़ गड़बड़ हो चुका है। यहाँ पे जो 24 पिन का जो कनेक्टर है, जैसे कि देख सकते हो, ये यहाँ से नहीं आ सकते क्योंकि ये एक कम दामी 450 वाट एक चाइनीज़ आई बॉल का पावर सप्लाई है जिसके साथ एक्सटेंडर नहीं आता और इसका केबल काफ़ी शॉर्ट है क्योंकि ये माइक्रो ETX कैबिनेट के लिए बना होता है SMPS। तो अब मुझे क्या करना पड़ेगा, ऐसे सेम केबल कट करके एक्सटेंडर बनाना पड़ेगा खुद से। तो मैं उसे बना लेता हूँ, उसके बाद वीडियो को आगे देखते हैं। और सॉरी गाइस, मैं पूरा कंप्लीट नहीं दिखा पा रहा आप लोगों को, यही से वीडियो क्लोज करके डायरेक्टली इसके असेंबल में देखें। गाइस देख सकते हो कि मैंने एक्सटेंडेड बना दिया है और देख सकते हो काफ़ी मेहनत लगा है इसको बनाने में। और देख सकते हो मैंने वायर सब कट करके इसको ओरिजिनल सॉकेट से निकाल के और मैंने वायर को काफ़ी ज़्यादा हद तक एक्सटेंड कर दिया है। एक चीज़ मैं बोल देता हूँ, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, बस आपको कलर मैच करके फिटिंग कर देना। यहाँ पे बेसिकली आपके SMPS से 12 वोल्ट, 6 वोल्ट, 5 वोल्ट निकलता है और स्विच का वायर निकलता है और कुछ 5 वोल्ट कांस्टेंट पावर सप्लाई जो रहता है आपका प्लग जैसे फ़ोन चार्जिंग में रहता है वही वायर्स होता है और ज़्यादा कुछ नहीं होता। बस कलर मैच करके लगा दो, बस हो गया। अब इसको कवरिंग कर देते हैं, इंसुलेशन कर देते हैं, वरना बाद में शॉर्ट हो जाएगा, प्रॉब्लम हो सकता है। तो हियर गाइस द फाइनली इंसुलेशन इज़ डन और अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे, मतलब इस केबल को फिट करेंगे अपने मदरबोर्ड में। और देख सकते हो अभी काफ़ी लंबा हो चुका है, पहले ये यहीं पे आके अटक जाता था इस स्लॉट पे और इसके आगे प्रोसीड नहीं होता था, मतलब जा नहीं पाता था, सॉकेट पे फिटिंग नहीं हो पाता था। बट अब होप सो ये फिटिंग हो जाए, होप सो कि काफ़ी लंबा है, देख सकते हो काफ़ी लंबा है, अब ये फिटिंग हो जाएगा। सो गाइस फाइनली हम लोग का जो सिस्टम है वो बिल्ड हो चुका है, मैंने पूरी तरह से असेंबल कर दिया है। अब फर्स्ट बूट हम लोग करने जा रहे हैं और देख सकते हो काफ़ी बढ़िया लग रहा है यार। और विंडोज़ पे बूट हो रहा है, तो अब हम इसमें ग्लास इंस्टॉल करेंगे और ग्लास इंस्टॉल करने के बाद देखते हैं कि लुक कैसा आता है। अब देख सकते हो यार इस कैबिनेट का खासियत है आपको एक शॉर्ट मिल जाता है और देख सकते हो काफ़ी अच्छा केबल मैनेजमेंट है। यहाँ से आपको दिख रहा होगा केबल्स। अब क्या कर सकते हैं, मतलब यहाँ पे फ़ैन मेरे पास नहीं है तो मैं फ़ैन बाद में इंस्टॉल करूँगा, ऐसे RGB फ़ैन लगाऊंगा। तो RGB फ़ैन्स के बारे में भी आपको वीडियोस मिल जाएगा। अब मैं GT710 विदाउट वाटर कूलिंग यूज़ कर रहा हूँ, मीन्स ये एयर कूलिंग है, तो एयर कूलिंग में मैं इसे यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि देख सकते हो स्पेस काफ़ी ज़्यादा है और मेरे पहले वाले कैबिनेट में काफ़ी छोटा स्पेस था और इसका जो हीट डिसिपेट होता था वो कैसे निकल नहीं पाता था, तो ये बड़ा इशू था। अब यहाँ पर देख सकते हो एंटेक की तरफ से आने वाला यहाँ पर और एक मुझे फ्री मिला, तो मैं इस फ़ैन का यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। और ये भी बैंड हो गया यार, तो यहाँ से ये एयर इनटेक कर रहा है, यहाँ से एग्जॉस्ट कर रहा है, तो काफ़ी सिंपल है। और मेरा एक अच्छा लूप है, L जैसा लूप बन चुका है, रिवर्स L, तो एक अच्छा एयर डिसिपेशन का मतलब अभी इसमें सपोर्ट है। साथ में मुझे ये कैबिनेट और ख़ासियत लगा कि इसमें आपको एक RGB लाइनिंग मिल जाता है। अगर मैं इसे फोकस करूँ अच्छे से देख सकते हो काफ़ी बढ़िया, तो मैं इसे चेंज कर सकता हूँ अपने हिसाब से, अपने मूड। अभी रेड जल रहा है, ग्रीन जल रहा है, ब्लू जल रहा है। मैं अगर लाइट ऑफ कर दूँ अपना तो देख सकते हो काफ़ी बढ़िया लग रहा है, ग्रीन, येलो, अभी देख सकते हो पूरे एक मिक्स कलर चल रहा है और मुझे ये कलर सबसे ज़्यादा पसंद है और काफ़ी बढ़िया लग रहा है। अब मैं इसमें अपना ग्लास इंस्टॉल करता हूँ और अभी मेरा सिस्टम काफ़ी बढ़िया लग रहा है, टू बी ऑनेस्ट काफ़ी बढ़िया लग रहा है।
आपको यहाँ पे टेम्पर्ड ग्लास नहीं मिलता, तो ये बहुत बुरी बात है। बट अब कर क्या सकते हैं। मुझे कंपनी से एक रिक्वेस्ट था कि अगर आप लोग टेम्पर्ड ग्लास दे दे तो क्या जाता है आप लोगों के लिए, मैक्सिमम कटिंग में भी ज़्यादा नहीं जाएगा, 100-200 रुपये ज़्यादा लगता। मेरे पास एक माइनस पॉइंट इस कैबिनेट पर लगा कि आपका टेम्पर्ड ग्लास में मतलब एक्रिलिक शीट मिलता है, मतलब एक्रिलिक ग्लास मिलता है ब्लैक कलर का, और जो बिल्ड क्वालिटी वो ठीक ठाक है, आप कंसिडर कर सकते हो इस प्राइस पॉइंट में। और क्या मिल सकता है इस प्राइस पॉइंट में, आपको एक पी एस शॉर्ट मिल जाता है। अगर आप कोर्सियर का स्पेक 1 स्पेक 2 देखोगे, वहाँ पे भी आपको क्या बोलते हैं जो पी एस श्राउड है वो आपको नहीं मिलता, बट इस कैबिनेट में आपको मिल जाता है एंटेक NX200 में। तो मुझे काफ़ी बढ़िया लगा, काफ़ी अच्छा डील लगा, तो बाय कर लिया मैंने। और आप इसमें अपना जितना भी बड़ा ग्राफिक्स कार्ड है लगा सकते हो, इजीली सपोर्टेबल है, कोई टेंशन की बात नहीं, कोई दिक्कत की बात नहीं, बिंदास है। बट हाँ, फ्रंट का जो एयर कूलिंग है वो बेटर नहीं होगा, क्योंकि ये यहाँ से इनटेक ही नहीं कर सकता, ये डायरेक्टली नीचे से सक करके उठाएगा फिर थ्रो करेगा। मेन ऊपर के फैन से आपको इनटेक करना पड़ेगा और पीछे के फैन से एग्जॉस्ट करना पड़ेगा, यही सिंपल सा पॉलिसी है। ओवरना इस कैबिनेट में आप सामने से बेटर कूलिंग नहीं कर सकते। और देख सकते हो काफ़ी बढ़िया लग रहा है कैबिनेट। और एक तरफ से अच्छा है कि ब्लैक, इसलिए ब्लैक कलर मुझे काफ़ी बढ़िया लगा, क्योंकि जो RGB लाइट्स होते हैं वो दिखने में तो सुंदर होते हैं, बट काफ़ी मनी कलर से मतलब आँख में लगता है, फिर आँखों के लिए अच्छा नहीं है, तो ब्लैक कलर ज़्यादा बेटर रहता है। आपको एक प्योर कलर दिखने को मिलता है और काफ़ी सुंदर लगता है। मैं 100 में से 90 रेटिंग दूंगा, क्योंकि मीन्स 10 में से 9 रेटिंग दूंगा, क्योंकि कैबिनेट में आपको एक ठीक ठाक बॉडी मिल जाता है, बेस्ट क्वालिटी का बॉडी नहीं है, ठीक ठाक है, एवरेज बॉडी है, लुक वाइज बेस्ट है, उसमें 10 आउट ऑफ 10। और जो ग्लास दिया है यहाँ पे एक्रिलिक शीट दिया वो मुझे काफ़ी बुरा लगा, बट ठीक है, इस प्राइस पॉइंट में बस बढ़िया। सो होप यू गाइस एंजॉय दिस वीडियो। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि मैंने आपको एंटेक NX200 का पूरा फुल डिटेल में रिव्यू दिया, इसमें क्या क्या फीचर्स मिल जाता है, और साथ ही साथ मैंने पूरा पीसी बिल्ड किया इसके ऊपर, देख सकते हो। अगर आप अगर आप लुक वाइज एस्थेटिक में ज़्यादा चाहते हो तो आप डेफिनेटली इस कैबिनेट को बाय कर सकते हो, क्योंकि मुझे लुक्स ज़्यादा पसंद है परफॉर्मेंस के मामले से, तो मैंने लुक्स की तरफ ज़्यादा जाता हूँ, तो मुझे लुक्स ज़्यादा पसंद है, तो कैबिनेट बेटर है, तो आप लोग डेफिनेटली बाय कर सकते हो इसको।